बड़ी टाइल्स पर पाइप के लिए बिल्कुल सही सुराख करना एक बड़ा टास्क है, लेकिन कार्डबोर्ड के इन टुकड़ों से आप ये काम चुटकियों में कर सकते हो। सबसे पहले गत्ते की पट्टियों को पाइप के चारों ओर रखकर एक फ्रेम बना लो। इसे अच्छे से सेट करो ताकि नाप में कोई भी गड़बड़ ना हो। अब इसी फ्रेम को अपनी टाइल पर रखो और मार्कर से निशान लगा लो। काटने के लिए एंगल ग्राइंडर का इस्तेमाल करो और धीरे धीरे सुराख बनाओ। जल्दबाजी मत करना, वरना टाइल चटकने का डर रहता है। जब सुराख तैयार हो जाएं, तो टाइल को दीवार पर फिट कर दो। देखो कितनी सफाई से सारे पाइप अपनी जगह पर सेट हो गए हैं। ऐसे ही स्मार्ट आइडियाज के लिए चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है।